दादी समुंदर में तैर रही होती है। तभी दादी को एक छोटी शार्क दिखती है और वह उसे जल्दी से पकड़ लेती है और अपने साथ घर ले आती है। फिर दादी अपने घर के बाहर स्विमिंग पूल में छोड़ देती है और फिर पूल में बहुत सारा खाना को डाल देती है और छोटी शार्क सारा खाना खा जाती है। अब शार्क धीरे धीरे बहुत बड़ी हो जाती है और गांव के लोग शार्क को देखने दूर दूर से आते हैं। फिर कुछ हरामी लोग शार्क को पकड़कर ट्रक में बंधी बनाकर शहर में बेचने ले जाते हैं। लेकिन तभी अचानक से गांव में बाढ़ आ जाती है और लोग डूबने लगते हैं। ये सब देखकर शार्क ट्रक से कूद जाती है और गांव के सभी लोगों को अपनी पीठ पर बैठाकर सुरक्षित बचा लेती है। लेकिन दादी यहाँ रो रही होती है। फिर लाइक